जी अस्सलाम वालेकुम, हेलो स्कर्दू। कैसे हैं सब? खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। जी सबसे पहले आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं देखने वाले जितने भी दोस्त हैं कि आप लोग जो है ना अपने वक्तों में से कीमती वक्तों में से वक्त निकाल के मेरे व्लॉग्स देखते हैं और मुझे सपोर्ट करते हैं हर प्लेटफॉर्म पे, चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे टिकटॉक हो, चाहे फेसबुक हो। तो आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। आज एक नए व्लॉग के साथ आज हम हाजिर हैं जी। और आज बर्फबारी भी हो रही है स्कर्दू में और आज हम निकलने वाले हैं जी खमश वाटरफॉल। हमारे कुछ मेहमान हैं, हम उनको लेके जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह रास्ते में जो भी सीन मिलेंगे वो भी हम आप लोगों को इस व्लॉग के थ्रू हम आप लोगों को दिखाएंगे और जो भी मंजर हमें मिलेंगे वो भी हम आप लोगों को दिखाएंगे। अभी हम मौजूद हैं अरिश गेस्ट हाउस में, स्कर्दू के बिल्कुल ही सेंटर में मौजूद हैं और हमारी गाड़ी भी तैयार है। मैं आप लोगों को जो है ना अरिश गेस्ट हाउस में ज़रा लेके जाते हैं। Hey bro, Hey, how are you? how are you? How are you? Good morning. Where are Good you morning. going, bro? We We're are going on a hike, Chunda Valley. Chunda Valley. Yeah. You are going to Chunda Valley? Yes. Hello bro. Despite this, hey, what's up? Good morning. Good morning. We're going to the border. Morning. Morning bro. How are you? I'm Good. fine. You are going to hike Chunda Yes, Valley? sir. You are Yeah. also? Yeah. Oh, okay. Thank you. ये सब जाफान भाई क्या हाल है जी? कैसे आप? खैरियत ठीक है हैं? आप? ठीक-ठाक हैं? खैरियत हैं? किधर कैसे जाएंगे लगे आज? आज इंशाल्लाह हम एक ग्रुप हमारा चुंदा जा रहा है चुंदा जा रहे और हैं। बाकी हम खनमंग जा रहे हैं। अच्छा चलो ज़बरदस्त हो गया जी, ज़बरदस्त हो गया। हाय ब्रो। हमारे जो सामान है वो सारे तैयार हो चुके हैं जी और अभी हम निकलेंगे जी खमश वाटरफॉल की तरफ। तो हम आप लोगों को लेके चलते हैं। There is one photographer. How are you bro? Hey. You are fine? Good morning. Perfect. Good morning. अस्सलाम वालेकुम भैया, क्या हाल है? हेलो अरीना। सुबह सुबह बच्चे मदरसे जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? हेलो ब्रो, क्या हाल है? किधर जा रहे हैं? मदरसे नहीं जा रहे हैं? हाँ? क्या है? छुट्टी हो गया? क्यों हो गया छुट्टी? आज तो बर्फबारी हो रही है इसलिए छुट्टी हो गई है। अच्छा, आपका नाम क्या है? इरफान अली। और आपका? साकिब अली। आपका? तहजीब अली। आपका? इरशाद। आपका? इरशाद। माशाल्लाह। चलें जी, थैंक यू। तो सारे रेडी हैं जी। अवैस भी आएंगे। तो जी हम निकल के आए हैं जी होटल से और अभी बुधराग पे पहुंचे हैं। काफ़ी थकावट महसूस हो रहा है जी। आफान भाई भी पहुंच गए जी। आफान भाई, वेलकम टू बुधराग and I hope you are enjoying very well and today is snow falling as well. बहुत मज़ा आ रहा है जी। लाइक स्नोफॉल। I also liking so much and enjoying very much पसंद है। and the weather is too good. So आफान भाई चले गए हैं जी। आराम से वेलकम टू बुधराग। स्लीपिंग सारे आ जाएं, सारे everyone here to listen the story about Buddharak, okay? Guys, story time. Be careful. Yeah. Come. बहुत तरफ फंसा है। ये भी आ रहे हैं जी, ये सारे इसको सुनने के लिए आ रहे हैं। Before the Muslim, I think 300 years ago, Buddhist people live here. So they made this kind of Buddhist for the prayer. After that, Muslim revolution here. Now, alhamdulillah, all are Muslim 100%. So all the Buddhists came here to pray? Before the Muslims, Buddhists live here.
From Tibet, right? in the region, it was the most popular place to go and pray Yeah. for the Buddhists. It has a lot of significance for Buddhism there. And it was made in the 9th century. Yeah. So it's like I also read it. इस्लामाबाद वैली में पहुँचे हैं has animals और at यहाँ पे अभी हम जो है ना हवा जो आई है वो चेक करेंगे। इसके बाद हम जाएंगे जी आगे और व्यू दिखाएंगे। गोल पे पहुँचे हैं जी और अभी हम यहाँ पे खाना शाना खाएंगे। खाना शाना खाने के बाद हम फिर से वापस जाएंगे जी। माउंटेन बॉय इज हियर एंड लेजी हे ब्रो हे। तो खाना हमने अभी खा लिया जी गोल वैली में और मेरे जो मेहमान जो हजरात हैं उन्होंने भी खा लिया है। अब हम यहाँ से निकलेंगे मंठुआ वाटरफॉल की तरफ। मेरे भाई भी मेरे साथ मौजूद हैं। आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आपने खाना शाना यहाँ पर सही तरीके से लाया। तो इंशाल्लाह फिर कभी आएंगे। हमारे जितने भी जो देखने वाले दोस्त हैं वो गोल वैली में ज़रूर ठहरें और इनका खाना ज़रूर चेक करें। बहुत ही ज़बरदस्त खाना है। थैंक यू सो मच। फाइनली हम जो है ना मंठुआ वाटरफॉल पे पहुँचे हैं जी। रास्ते में हम रुकते हुए आए थे, कुछ नई चीज़ों को हम देखते हुए आ रहे थे, इस वजह से लेट हो गया माउंटेन बाइक। और क्या कहते हैं यार अभी जो लड़का नहाया आपने हाँ। वीडियो बनाई इसकी? हाँ मैंने बनाया ना यार कमाल का बंदा था। देखो इस ठंड में Arina, where are you going, Arina? Car to the car. To the car? Yes, Okay, please. come here. What do you want to take from the car? To take my sunglasses and my Oh, jacket. okay. Thank you. So, यार मेरी बात तो कंप्लीट होने हाँ दो यार उसको बोलो यार अपना देख बात के यार। तू उधर चला गया यार, इस तरह नहीं करो यार। हाँ बोलो। -15 में वो नहाया, मुझे चैलेंज किया। फिर मैंने कहा यार फिर मैं तो मर जाऊंगा, लेकिन उसने चैलेंज मुकम्मल किया और नहाया। कमाल है यार। ये लोग ना बड़े माशाल्लाह तगड़े लोग हैं। जो अंग्रेज़ हैं ना, ये जो अभी आए हुए हैं ज़बरदस्त लोग हैं। मुझे बहुत डर लग रहा था हाँ ना यार, इतनी तेज़ इतने फ्लो में। ठंड वो नहाया। मुझे अभी लगता है कि ये मंठुआ वाटरफॉल के ना बिल्कुल ही नीचे भी जाएंगे। ये जाएगा, ये मुझे लगता तो जाएगा। चलते हैं। आ जाए सुफियान। मंठुआ वाटरफॉल सर्दियों में आपको कुछ इस तरह दिखाई देते हैं। आजकल तो फ्रीज थोड़ा कम फ्रीज है, लेकिन मोस्टली अगर आप सर्दियों में यहाँ पे आएँ तो आपको ये फुल फ्रीज मिलते हैं और पानी का बहाव जो है ना वो बिल्कुल ही कम मिलते हैं। और अगर आप इस तरफ चलें तो इस तरफ पत्थर की तरफ फिर आप जा सकते हैं। हमारे मेहमान एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे। तो मंठुआ वाटरफॉल पर पहुँचे हैं। हम इनसे ज़रा पूछना चाहेंगे कि इनको कैसा लगा। ब्रो, what can you say about this waterfall? It's amazing, it's beautiful. It's beautiful. You are enjoying? I'm enjoying it so much. Okay. You are going on that side. Yeah, It's cold? The snow is very slippery, but it's pretty cool. Just have to be careful not to break through, but it's very cool. Okay. Bro, what can you say about this? Amazing. Must Amazing. visit, everyone. Must It was visit. just amazing. Yeah. Arina, Hello? what are you saying about waterfall? It's magnificent. Magnificent. You are not going there. Why? I didn't want to wet my shoes. Oh, Yeah, so that's why I didn't come, but otherwise I would totally go. okay. Yeah, You yeah. are enjoying here. Yeah, very Thank you, much. thank very you so much. Thank you. ये कर रहे हैं जी, ये झूले झूल रहे हैं जी। तो हमारा व्लॉग जो है ना यहीं पे ख़त्म होता है जी। और अभी हम यहाँ पे थोड़ी देर बैठेंगे
फिर हम वापस स्कर्दू की तरफ जाएंगे। तो इंशाल्लाह एक नए ब्लॉग के साथ, एक नए स्टोरी के साथ अगले ब्लॉग में हम आप लोगों के साथ हाजिर होंगे। आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग जो है ना अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल के मेरे ब्लॉग देखते हैं। तो इंशाल्लाह मेरी भी कोशिश है कि मैं जो है ना गिलगित बाल्टिस्तान के नित नई जगहों को आप लोगों तक पहुँचाएँ, आप लोगों तक लाएँ ब्लॉग के थ्रू और स्टोरीज़ के थ्रू। सो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।